अल्हम्दुलिल्लाह। अब मैं चाहूंगी कि मेरी बहन है सायरा नवाज, तो वो कुछ बातें आपसे अम्मी के बारे में शेयर करना चाहेंगी इंशाल्लाह। तो सबसे पहले हम सायरा की बात सुनते हैं कि अम्मी की जिंदगी कैसे थी। आप देखें कि ये हमारी अम्मी की माशाल्लाह इतनी प्रोडक्टिव लाइफ थी, और एक चीज हमारी अम्मी में ये थी कि बहुत ज्यादा हमसे क्लोज थी ना, इतना क्लोज थी कि हमने अपनी अम्मी का हर एक्शन जो है ना वो देखा है। तो जाहिर है आप देखें, मेरी ऑलमोस्ट आई एम 50 years ओल्ड और मेरी बहन 48 years ओल्ड है। अब आप सोचें कि 48 years में इतना कुछ हमने अपनी अम्मी से सीखा है कि वो इन कुछ टाइम में हम नहीं आपसे शेयर कर सकते, लेकिन इंशाल्लाह कुछ बातें मेरी बहन और कुछ बातें मेरी नीसेज आपसे शेयर करेंगी, ताकि थोड़ा सा आपको हम अपनी अम्मी की लाइफ का ओवरव्यू दे सके इंशाल्लाह। तो सबसे पहले सायरा मेरी जो बहन है इंशाल्लाह वो शेयर करेंगी। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم فقهنا في الدين. میں سب سے پہلے آپ لوگوں کی بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے میری والدہ کے لیے چھوٹا سا جو پروگرام ہے اس کو آپ نے ارینج کیا اور مجھے آپ نے موقع دیا کہ میں اپنی والدہ کے بارے میں آپ لوگوں کو کچھ بتا سکوں. میں دوبارہ آپ کی بہت مشکور ہوں اور میں چاہتی ہوں کہ میری والدہ نے میرے ساتھ جو ٹائم گزارا وہ ان کا کوالٹی ٹائم تھا. الحمدللہ الحمدللہ میں نے اپنی والدہ کو کبھی جو ہے وہ سنت کے خلاف کوئی عمل کرتے ہوئے نہیں دیکھا. ہم بچپن سے اپنی امی کو دیکھتے رہے ہیں کہ ان کی صدقہ کرنے کی بہت زیادہ ان کی عادت تھی اور وہ اتنی سخی تھی کہ اگر کسی نے ان سے کوئی اماؤنٹ مانگی ہے تو میری والدہ نے اسے ڈبل اس کو دیا ہے. وہ ہر ایک کے ساتھ صلہ رحمی کرنے والی, رشتہ داروں کا بہت خیال رکھتی تھیں اور عصر سے مغرب کا ٹائم ان کا اذکار کا ہوتا تھا اور پھر اس کے بعد وہ اپنے جو میرے فیملی ممبرز تھے, جو ان کے بھانجے بھانجیاں بھتیجے بھتیجیاں, ان سب کو وہ فون کرتی تھیں اور ان کا بڑا ان کو احساس ہوتا تھا کہ اگر کوئی تکلیف میں ہے تو اس کی دل جوئی کرنا. ماشاء اللہ وہ اتنے اچھے اخلاق کی خاتون تھی کہ جہاں بیٹھتی تھیں لوگ یہی سمجھتے تھے کہ ان سے بڑا ہمارا ہمدرد کوئی نہیں ہے. اور جیسے بچپن سے ہم دیکھتے آئے ہیں کہ میری امی جو ہے وہ صبح صبح اٹھتی تھیں اور تہجد پڑھنا, پھر نماز پڑھنا, اور پھر جو ہے وہ قرآن کے ساتھ ان کو بہت زیادہ محبت تھی. پورا دن وہ یعنی شراق تک وہ قرآن پڑھتی تھیں, صبح شام کے اذکار. جب وہ اس دنیا سے چلی گئی ہیں تو میں ان کی چیزیں دیکھ رہی تھی, تو انہوں نے نا کافی بکس تھیں اور کارڈز تھے دعاؤں کے, یکنستائن قرآنی مسنون دعائیں, الحمدللہ کے کارڈ, بخشش کی دعائیں, شفا کی دعائیں. میری والدہ نے نا ان چیزوں کی ان کا پورشن بنایا ہوا تھا کہ میں نے فجر کے ٹائم یہ پڑھنا ہے, پھر میں نے ظہر کے ٹائم یہ پڑھنا ہے, اور اسی طرح عصر مغرب عشاء. اور ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی ذات نے ان کو اتنی ہمت دی تھی کہ وہ ان کا جو ٹائم تھا زیادہ تر ٹائم اللہ کی عبادت میں اور اس طرح کی چیزوں میں گزرتا تھا. اور آپ یقین جانیں کہ وہ میرے ہاتھوں میں سے گئی ہیں. میری خوش قسمتی تھی کہ میں ان کے ساتھ تھی. انہوں نے عصر کی نماز کا وضو کیا ہے, وہ وضو کر کے عصر کی نماز پڑھنے کے لیے باہر آئی ہیں. میں نے کہا میں آپ کو کیا ہوا ہے, کہتی پتہ نہیں مجھے کیا ہو رہا ہے. بڑے صبر سے اور جیسے وہ مجھے دیکھ رہی تھیں, اور شاید ایک ماں کی محبت ہوتی ہے کہ وہ مجھے بتانا نہیں چاہ رہی تھی. وہ خاموشی سے میں نے ان کو فوراً اپنے ہسبینڈ کو بلا لیا, وہ فوراً آ گئے.
और हम मम्मी को लेके हॉस्पिटल जहाँ वो अपने कदमों से चल के गाड़ी तक गई हैं, जब बैक सीट पे हम उनको लिटाने लगे तो वो वहीं पर बैठ गई हैं। उन्होंने आसमान की तरफ देखा है, वो मुस्कुराई है। मेरी खाला से उनको बहुत मोहब्बत थी, वो उस टाइम मेरे साथ थी। उन्होंने ऊंचा ऊंचा कलमा पढ़ना शुरू कर दिया और कहा कि बाजी आप कलमा पढ़ें। फिर मेरे हस्बैंड ने और साथ नेबर्स का बेटा था उनको उन्होंने बोला, उन दोनों ने मिल के मेरी अम्मी को गाड़ी में डाला। उस दौरान उन्होंने पढ़ा कलमा शहादत पढ़ा उन्होंने, और फिर हमको जैसे इनको हॉस्पिटल लेकर गए। और इस दौरान आप यकीन करें मुझे बिल्कुल नहीं पता चला कि वो किस टाइम पे चली गई हैं। सारे रास्ते में मैंने दुआएं पढ़ना शुरू कर दी, मैंने रुकिया लगा दिया, कुरान की तलावत लगा दी। पहुंच गए हॉस्पिटल में, और उसके बाद का जो सफ़र था उनका, उनकी सखावत उनके हर चीज़ में नज़र आ रही थी। और जिस तरह वो सदका करती थी, उन्होंने एक बुक में सब लोगों के नाम लिखे हुए थे और एक डायरी है उसमें, मतलब हर बंदे के उन्होंने आगे अमाउंट लिखी हुई थी कि वो हर महीने ना यतीम बेवा खवातीन को और जो फैमिली में बहुत नीडी लोग हैं उनके उनको जो है वो हर महीने पैसे भेजा करती थी। और ये चीज़ जो है मुझे उस वक्त उनकी बहुत ज़्यादा नज़र आ रही थी कि उनका ख़ात्मा ईमान पर हुआ, ख़ात्मा इस्लाम पर हुआ। अल्लाह की ज़ात ने उनको कलमा शहादत पढ़ना नसीब की है। और मैं सबको यही कहती हूँ कि वो अचानक इस तरह मेरे हाथों में से चली गई कि मुझे पता ही नहीं चला कि मेरी अम्मी अब इस दुनिया में नहीं है। मेरी अम्मी को असर से मगरिब का टाइम जो है उनके असकार का टाइम होता था, उस टाइम पे वो अल्लाह ताला को प्यारी हुई। उनको पीर का दिन बहुत पसंद था और मेरी अम्मी पीर के दिन गई हैं इस दुनिया से, और 12 रबीउल अव्वल भी था। तो मेरी यही दुआ है कि अल्लाह ताला की साथ जन्नत अलफिरदौस में उनको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दे। दिल तो गम से भरा हुआ है, लेकिन माँ का रिश्ता ही ऐसा होता है कि वो मेरे बहुत क्लोज थी, मेरी बहुत जैसे बेस्ट फ्रेंड्स होते हैं वो मेरी बेस्ट फ्रेंड थी। जिंदगी के 6 साल उन्होंने मेरे साथ गुजारे हैं, और बस अल्लाह से यही दुआ है कि अल्लाह की ज़्यादा हमें सदके जारियां बनाए उनके लिए। और इस गम के मौके पर कोई ऐसा अल्लाह की नाराज़गी का कोई ऐसा अमल ना मुझसे हो जाए जो मेरी ये वालदा के अजर में कमी करे। अल्लाह से तो है कि हम सबको जन्नत में उनके साथ मिलाए, उनकी आखिरत की मंजिलें आसान करे, उनकी कब्र को जन्नत के बागों में से एक बाग बना दे। जन्नत की ठंडी ठंडी हवाएं मेरी अम्मी की कब्र में आती रहे। या अल्लाह जन्नत के सारे दरवाजे उनके लिए खोल दे। या अल्लाह जन्नत अलफिरदौस में उनको जगह दे। या अल्लाह उनकी कुरान से मोहब्बत, उनकी सिला रहमी, उनका सदका खैरात में सखावत, ये सब चीज़ें मेरी अम्मी की इंशाल्लाह उनके आगे मददगार होंगी। इंशाल्लाह इंशाल्लाह मुझे अपने अल्लाह से पूरी उम्मीद है, क्योंकि मेरी माँ ने जिस तरह ज़िंदगी गुजारी है वो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह नफ्से मुतमईना वाली थी। उनका आसमान की तरफ देख के मुस्कुराना कि जैसे नेक फरिश्ते उनको लेने के लिए आए हैं। बस मेरी मैं उनके बारे में यही कहना चाहूँगी, जितनी भी मैं बातें करूँ मेरे पास अल्फाज नहीं है कि मैं अपनी वालदा के बारे में आपको और क्या क्या बताऊँ। जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा।
जाक अल्लाह खैरन कसीरा सायरा, आपको पता ना, बस आप सब अंडरस्टैंड कर सकते हैं कि जरा सा हम सब के लिए बात करना थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आपने देखा होगा कि माशाल्लाह, जैसे मेरी बहन ने भी कहा ना कि अम्मी बहुत ज्यादा जैसे गिविंग नेचर थी। और एक चीज मैं यहाँ पे ऐड करूंगी कि मेरी अम्मी ना कभी तंग नहीं पड़ती थी इन चीजों से ना। जैसे अगर कोई, मुझे याद है हम छोटे थे तो हमारे घर में फ्रिज होता था उस वक्त सिर्फ ना, यानी आपको पता है ना कि पाकिस्तान में शुरू में, ये मैं 70s की बात कर रही हूँ, तो फ्रिज एक लग्जरी होता था, हर एक के घर में नहीं होता था। तो हमारे घर में फ्रिज था, तो जितने भी लोग थे ना, हम जिस स्ट्रीट में रहते थे, सबके लिए बर्फ जो है ना वो हमारे फ्रिज में हम रखते थे, छोटे छोटे बर्तनों में अम्मी ना सबके लिए बर्फ रखती थी। और आप यकीन करें, सुबह से शाम तक हमारी बेल बजती रहती थी कि अब कभी कोई बर्फ लेने आ रहा है, कभी कोई। और फिर मेरी अम्मी ने फ्रिज के साथ शॉपिंग बैग्स का पूरा एक वो रखा हुआ होता था बंच सा, कि वो कहती थी हाय आएंगे ना तो कैसे हाथ में बर्फ उठाएंगे, ठंडी होती है, तो जो भी बर्फ लेने आए उसको निकाल के देना इसमें डाल के, और फिर उसका जो बर्तन है दोबारा भर के वापस रख। और फिर उसके बाद मेरी, और हम बाजा बच्चे थे, हम तंग होते थे अम्मी क्या लोग हर वक्त बार बार आके बेले बजा रहे हैं इस तरह, लेकिन मेरी अम्मी नहीं तंग होती थी। और फिर उसके बाद अम्मी कहती है देखो अल्लाह का कितना शुक्र है, क्योंकि फिर ना हमने एक और फ्रिज ले लिया। तो अम्मी कहती है देखो हम सबको बर्फ देते थे ना, अल्लाह ताला ने हमें दो फ्रिज दे दिए अब। लेकिन वो चीज मेरी अम्मी ने खत्म, पूरी गर्मियों के मौसम में हमारे घर में बेलें बजती रहती थी और हम लोगों को जो है ना बर्फ देते रहते थे कि वो भी ना ठंडा पानी पिए, अल्हम्दुलिल्लाह। अब मेरी नीस मरियम अकरम है, तो इंशाल्लाह वो अपनी फीलिंग्स शेयर करेंगी अम्मी के बारे में इंशाल्लाह। जी मरियम, आप प्लीज शेयर करो। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप सबका बहुत बहुत जज़ाकअल्लाह कि आप लोग ने ये मेरी नानों के लिए अरेंज किया। अल्लाह आपको इसके बेहतरीन अजर अता फरमाए, आमीन। मेरी नानो, शी वॉज एन अमेजिंग पर्सन। मुझे अभी भी याद है कि इन द मॉर्निंग जब भी मैं सुबह नीचे आऊँ स्कूल जाने के लिए, पेपर के लिए, अब मैं अलहदा जा रही थी आजकल, तो मैं जब भी नीचे जाऊँ तो मुझे उनकी रिसाइट करने की आवाज़ आ रही होती थी। वो स्टैमिना बहुत करती थी कुरान पढ़ते हुए, बट उन्होंने एक बार भी नहीं कभी कहा कि मुझसे नहीं पढ़ा जा रहा, मैं नहीं पढ़ सकती। उन्होंने कभी हार नहीं मानी। वो हर दिन कुरान पढ़ती थी, बेशक वो अटकती रहे, बेशक वो एक ही लफ्ज़ 10 बार पढ़ी होती थी, 20 बार पढ़ी होती, बट वो रुकती नहीं थी। शी वुड रिसाइट अगेन एंड अगेन। और मैं मुझे जब वो देखती थी तो कहती थी मेरी मरियम जा रही है, फिर मुझे दुआएं देती थी वो। उसके बाद जब मैं वापस आती थी फिर नानो कभी नमाज़ पढ़ रही होती थी, कभी कुछ पढ़ रही होती थी, कभी नमाज़ पढ़ रही होती थी, कभी अपने जिक्र अस्कार कर रहे होते थे, फिर से मुझे देख के मुस्कुराती थी, कहती मेरी मरियम आ गई है, थकी हुई होगी अलहुदा से आके। मुझे याद है कि मेरी नानो कि एक ये मुझे बहुत अच्छी हैबिट लगी थी कि जैसी अजान हो वो हर बंदे को कहती थी, किसी की भी आवाज़ आई वो फ़ौरन को जाके कहती खामोश हो जाओ अजान सुनो। कभी कभार ऐसे होता था कि हम लोग काम कर रहे होते थे, हमें नहीं पता चलता था अजान हो रही थी, पर वो आके हमें बताती थी कि अजान हो रही है, सारे खामोश हो जाओ। और मेरी जो नानू है वो हमेशा हमेशा मुझे कहती थी कि मेरा शेर, मेरी मरियम, कहते बेचारी थकी है, मुझे पता मेरी मरियम को कुछ चाहिए। नानू ने कभी नहीं मुझे कहा कि मरियम इधर आओ, मुझे मेरी ये फीलिंग है, मुझे मेरी तबीयत ख़राब हो रही। नानू ने कभी नहीं मुझे इस तरह कहा, पर जब मेरी तबीयत ख़राब होती थी तो फ़ौरन मुझसे आके पूछती थी, हर बंदे को बता देती थी, हर बंदा मुझसे पूछता था, मैं भी कहती थी इन लोगों को किसने बताया कि मैं बीमार हूँ, सारे कहते तुम्हारी नानू को बहुत फिक्र है तुम्हारी। बस अब अल्लाह ताला के पास वो चली गई हैं। मैंने उनको देखा था घर से जाते हुए, चल चल के जा रही थी, मैं उनसे मिलने आई थी,
क्योंकि मेरी तकमील थी और मैं जब वापस आई मैंने कहा मैं नानू से मिल लूँ क्योंकि मैं उनसे सुबह से नहीं मिली थी। और वो मेरे सामने बिस्तर पे लेटी थी, हमेशा गले लगाती थी, प्यार करती थी, दुआएं देती थी, पर वो नहीं गले लगा सकी थी। उसके बाद मेरी नानो चली गई थी हॉस्पिटल, उसके बाद वो नहीं वापस आई थी। पर मुझे पता है कि अब वो कहाँ पे हैं, अब अल्लाह ताला के पास हैं, वो अल्लाह की अमानत थी, अब वो चली गई हैं। बस आप सब उन्हों को दुआ में याद रखना। मैं सच्ची सच्ची बता रही हूँ, मैं अपनी नानों को नहीं डिस्क्राइब कर सकती। वो ऐसी ऐसी खातून थी कि मैं ख़ुद नहीं बता सकती। वो हर बंदा कहता है वो मेरी माँ की तरह थी, मेरी माँ की तरह थी मेरी। उनके कुछ लोग ने कहा कि जब हमारी मदर की डेथ होगी तो वो थी, कहती हूँ उन्होंने माँ की नहीं कमी महसूस करने दी। आई एम सुपर स्पीचलेस, मैं अभी भी नहीं बता सकती वो किस तरह की थी। मैंने उस तरह की नानो कभी नहीं देखी और मुझे पता है उस तरह की नानो कभी मिलनी भी नहीं है मुझे। बस आप प्लीज़ उनको दुआ में याद रखना। और जज़ाकअल्लाह कि आप सब लोग यहाँ पे आए हुए, उनके लिए आपने उनके लिए अरेंज किया, बहुत बहुत जज़ाकअल्लाह। जज़ाकअल्लाह खैरन कसीरा मरियम बेटी। और अब देखें, ये मरियम को मैंने ख़ास तौर पर कहा था कि ये ज़रूर शेयर करना कि अज़ान का अदब ना, क्योंकि ये चीज़ ख़त्म होती जा रही है। आपने नोटिस किया कि बाज़ लोग अज़ान सुन रहे होते हैं और उन अपनी बातें नहीं उनकी ख़त्म हो रही होती हैं, और यू नो कोई जैसे ऐसे उनको होता है कि कोई आवाज़ है, अज़ान नहीं है। तो और मेरी अम्मी माशाल्लाह, और ये अभी से नहीं हमेशा से ऐसे था कि मसलन अम्मी को होता था कि अजान हो रही है तो घर में ना पिन ड्रॉप साइलेंस होना चाहिए। और फिर ये कि अजान पूरा सुनना, उसका जवाब देना, जैसे मेरी बहन ने भी कहा ना कि सारी सुन्नतें फॉलो करती थी, और फिर उसके बाद जैसे दुआएं मांगना अजान के बाद। तो आप देख, और फिर हर वक्त रिमाइंड भी कराती थी ना कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ना अजान के बाद जवाब दुआएं कबूल होती। तो आप देखिए वही बात है कि हम कहते तो हैं हमें अल्लाह के रसूल से मोहब्बत है, लेकिन वो हमारे अमल में कितनी है ना। अब मेरी दूसरी नीस है मैमूना। तो मैमूना बेटे आप शेयर कीजिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत जज़ाकल्लाह कि आपने हमारी ग्रैंड मदर के लिए ये अरेंज किया है। आई वुड लाइक टू ऐड कि मेरी ग्रैंड मदर बहुत ही अच्छी इंसान थी, दिल की, और यानी कि वो लगती थी स्ट्रिक्ट। हम मुझे भी कभी कभी डर लगता था उनसे, लेकिन वो इतने प्यार से बात करती थी, इतना नरम दिल था उनका। और यानी कि अगर उनसे कोई छोटी सी चीज़ अगर मांगो ना, वो कभी भी नहीं करती थी। और आई रिमेम्बर कि मुझसे जब भी वो लाइक इन द पास्ट फ्यू मंथ्स बुलाती थी मुझे नीचे, और उनकी बस छोटी सी चीज़ में हेल्प कर दो, यानी कि एक चीज़ अगर ऑन कर दो या उनको अगर चार्जिंग पे अगर उनकी हेल्प कर दो उस सर के, तो इतनी दुआएं देती थी हमें, इतना यानी कि वो कहती थी कि उनका बहुत शुक्रिया, आपका कीमती टाइम अपना तुमने निकाला है उस सर के। तो वो बहुत यानी कि उनको फील होता था कि मैंने इस बंदे को डिस्टर्ब किया सर के। और यानी कि आई हैव नोटिस दैट शी वुड ऑलवेज पुट अस ओवर एवरीवन एल्स। हमारी फैमिली को बहुत यानी कि प्रेज़ करती थी, सबके सामने हमें बहुत प्रेज़ करती थी। एंड लाइक मेरी आदत थी कि मैं बहुत जल्दी जागती थी इन द मॉर्निंग, आई वुड यूजुअली जस्ट वेक अप रियली अर्ली। तो फिर मुझे बहुत होता था कि और कोई भी नहीं जागा हुआ, मैं क्या करूँगी बैठ के। तो फिर जब भी मैं नीचे जाती थी ना, हर वक्त मेरी नानो कुरान पढ़ रही होती थी, तो मुझे तसल्ली हो जाती थी कि कोई तो जागा हुआ है। तो इससे कि उनके जिक्र सुनती रहती थी, और जब मैं उनके साथ सोती थी, हर वक्त सुबह को जागती थी, वो जिक्र करती रहती थी। फिर शाम के वक्त जब उनके पास नीचे जाओ बैठने के लिए या कुछ भी, उनको नीचे छोड़ने जाते थे, वो हर वक्त जिक्र करती रहती थी, या वो तो फ़ोन के ऊपर नाते सुन रही होती थी। सो आई फाउंड दिस रियली ब्यूटीफुल अबाउट हर, एंड आई ऑल्सो वॉन्ट टू से दैट माई ग्रैंड मदर इज़ द स्ट्रॉन्गेस्ट पर्सन आई नो। जज़ाकअल्लाह। जज़ाकअल्लाह खैरन कसीरा मैमूना बेटा।
अब लास्ट में मेरी थर्ड नीस है मारिया, उनसे मैं इंशाल्लाह मारिया का हम रिफ्लेक्शन सुनते हैं और फिर उसके बाद इंशाल्लाह उस्ताजा को मैं रिक्वेस्ट करूंगी कि वो स्टार्ट करे। जी मारिया बेटा आप शेयर कर लो, उसके बाद इंशाल्लाह उस्ताजा का सेशन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बहुत बहुत जज़ाकल्लाह आपने ये मेरी नानों के लिए अरेंज किया। मैंने बस कहना था कि मेरी नानों थ्रू आउट माई लाइफ जब तक मैं उनके साथ रही हूँ, मैंने देखा कि वो बहुत बहुत दीनदार थीं। जब भी सुबह उठते थे, स्कूल के लिए तैयारी करते थे, हर रोज़ कुरान पढ़ रही होती थी। शाम को जब नीचे आते थे चाय देने के लिए, तब भी कुरान ही पढ़ रही होती थी। उनके आखिरी वक्त भी उन्होंने वुज़ू किया था और वो नमाज ही पढ़ने वाली थी। और उसी वक्त ही था जब जब वो बैठ के नमाज़ पढ़ने के बाद फिर कुरान पढ़ती थी। और अल्हम्दुलिल्लाह वुज़ू की हालत में थी। तो मैंने बस कहना है कि हम कि अल्लाह करे कि हमारी पूरी फैमिली को अल्लाह सब्र दे और हम लोग अपनी नानों को अच्छी यादों में याद रखें। जज़ाकल्लाह खैर कसीरा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।